तुम्हारी शक्ल को देख के तो मेरी छींक वापस चली जा रही है। इतनी बीन्स अपनी नाक के अंदर डालो यहाँ तक। नाक है सुरंग है तुम्हारी। आ जाओ, आने वाली है शायद शायद। यस। Hey guys, welcome back to our channel Craze Couple Vlogs. So guys, आज आ गए हैं हम अपनी एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने, जिसका नाम है स्नीजिंग चैलेंज। यस, स्नीजिंग चैलेंज, जो कि हम करने वाले हैं विद ओपन आईज। यस, अमेजिंग। आंख नहीं बंद कर सकते, आंखें बंद नहीं करनी है, अदरवाइज आप आउट हो जाएंगे गेम से। और जैसे कि सबको पता है कि यार छींकते हैं तो आंखें अपने आप बंद हो जाती है, या फिर ऐसे ऐसे करके अपने आप आंखें बंद हो जाती है। तो हमें अपनी आंखों को खुला रख के फिर स्नीज करना है, और जिसके लिए वी विल यूज दिस कॉटन का एंड दीज बीन्स। ठीक है गाइज, आर यू रेडी? हम लोग तो रेडी है। इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, उसके लिए आपको देखना पड़ेगा हमारी पूरी वीडियो को। तो बने रहिए और प्लीज़ हिट द बेल आइकन, जिससे हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, शेयर कीजिए, फैला दीजिए इसे जंगल में आग की तरह। तो ठीक है, हम चलो स्टार्ट करते हैं। बीन से करें? ये आपका भी ठीक है। और मेरे को लगता नहीं है कि मेरे को इससे छींक आने वाली है। अरे जो भी यार, मेरे को तो वैसे ही जुकाम है, तो क्या होने वाला है मुझे नहीं छींक आना है, लेकिन कुछ और आ गया तो गाइस ये हो सकता है ये। मैं तो कहती हूँ एक दूसरे को कर देते हैं, ठीक है? चलो पहले मैं आपको करती हूँ, ठीक है? यार ये आदमी तो इतना, मतलब इसको सीरियसली यार, मैं मिर्ची ढूंढ रही थी, लेकिन मिर्ची एक्चुअली छोटे वाली थी। इनको इसलिए नहीं खाती आ रही है, एक कप चैलेंज नहीं करना है। यार मेरे एक भाई है, उनको पता नहीं, हम लोग जब छोटे थे उनको बचपन से यही था, वो अपना सर का एक बाल तोड़ देते और नाक में घुसा के ना छींकते रहते थे। अभी भी वो यही करते हैं, ठीक है? और उनको इतनी इजीली छींक आ जाती थी, और वो अधिकतर तब करते थे, कहते हैं ना कि कहीं जाते हुए अगर छींक आ जाए तो टोक लग जाती है ये वो। तो हम लोगों को जैसे मामा के घर जाना होता था या कहीं पे भी जाना होता था ना, तो वो आदमी यही करता था। उससे मेरी छींक नहीं आ पाएगी, मुझे नहीं लगता इससे मेरी छींक आएगी। तो आप अपनी हार स्वीकार यार ये तो छींक नहीं रहा है, तो खांसे जा रहा है। ये क्या कप चैलेंज नहीं है भाई, ये स्नीज चैलेंज है। मैं इसे कॉटन से ट्राई करता हूँ, पता इससे आता है। खुद से करो। मजा आ रहा है, अलग ही शुरू है। आई मम्मी, ठीक क्यों नहीं आ रही? पानी आ रहा है खुद से। वही तो मेरे साथ भी हो रहा था। ये लोग तो इतना इजीली सीख लेते हैं, मैं कौन हूँ? यार ये हमारे व्यूअर की डिमांड पे वी आर डूइंग दिस चैलेंज। शायद उनको पता होगा कि छींक आती नहीं है। मेरी तो आंखों से पानी आ रहा है, मेरी नाक में डायरेक्ट। यू आर लुकिंग स्मार्ट। यार एक भी छींक नहीं आ रही है, तो एक भी छींक नहीं आ रही है। शायद झूठ है ये सब, बकवास है ये। आ गई आ गई आ गई आ गई आ गई। मैं जीत चुका हूँ। कुछ नहीं जीता है, जीती है। मेरे को तो छींक आ गई है। कोई छींक नहीं आई है, झूठ आ है गई वो है, सब। आ गई है, आ गई। आप लोगों ने देखा ही होगा। कोई छींक नहीं आई है, खांसी थी वो। चलो दिलदार चलो। छींक नहीं आ रही। अच्छा वो मैंने काजल वाजल नहीं लगाया। ये
तो आंसू चैलेंज हो जा रहा है, कफ चैलेंज हो जा रहा है, स्नीज क्यों नहीं हो रहा है? ठीक, ये बिल्कुल भी नहीं आ रही है। और जो नाक के अंदर था वो भी पता नहीं कहाँ गायब हो गया। मेरे को तो वैसे ही कोल्ड है। मुझे तो लग रहा है चैलेंज बहुत रॉन्ग होने वाला है। बस आंखों को खुला रखना है। ये आदमी तो छींकने से पहले वैसे भी इतने 1000 तरीके के फेसेस बना देता है ना। तुम्हारी शक्ल को देख के तो मेरी छींक वापस चली जाती है। आ गई। बकवास अरे है। नहीं, सच में आई है। देखो खुद तो इतनी तुम शक्ल बनाते हो, पॉसिबल ही नहीं है कि आंखों आ से गई। झूठ है ये सब। नहीं गाइस, आई मेरे भाई। देखो इतनी बेंच इतनी नाक के अंदर डाली। नाक के सुरंग है तुम्हारी। ऐसे ही करना पड़ेगा तुम्हें, तभी जाके कुछ होगा। दिखा। It can hurt my nose, okay? तो ऐसे ही होगा। मुझे लगता है ऐसे ही। कुछ भी नहीं हो रहा। वाह। Oh shit, man. आंखें बंद हो गई। आपका वो झूठ था, वो नकली चीख थी। नहीं Guys, मैं जीत चुकी देखो हूँ। गाइस, ये चीज आप बताना। ठीक है, कमेंट करके आप प्लीज बताना कौन जीता। वैसे मेरी ये चीख बिल्कुल असली थी और मुझे तो लग रहा था कि कुछ और निकल जाएगा क्योंकि मुझे इतनी बुरी तरीके से जुकाम होके रखा हुआ है। बहुत अच्छा है, आप लोग जरूर मजा- ट्राई करें। हाँ। बहुत मजा आया इसमें। और हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और प्लीज हिट द बेल आइकन जिससे हमारी वीडियो की सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और अगर आप कोई और चैलेंज चाहते हैं जो हम करें तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। थैंक यू। ओके, मिलते हैं। एक और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।